आज हम आपको इस वीडियो में जानवरों के इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में बताएंगे जो शायद ही आप जानते हो। चलिए इन्हें जानते हैं। क्या आपको पता है कि कंगारुओं के ग्रुप को भीड़ कहा जाता है? ये ऑस्ट्रेलियाई जानवर अपने शक्तिशाली पिछले पैरों और थैलियों के लिए जाने जाते हैं। इसके अलावा क्या आपको पता है कि वे एक छलांग में अपने शरीर की लंबाई से 3 गुना तक छलांग भी लगा सकते हैं। दूसरा जानवर पानी में रहने वाला है जिसे हम सभी पसंद करते हैं और उसका नाम पेंगुइन है। इसके ग्रुप को कॉलोनी कहा जाता है। ये जीव बहुत ठंड में जीवित रहने की ताकत के लिए जाने जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वे खारा पानी भी पी सकते हैं? उनके पास एक खास ग्रंथि होती है जो नमक को फिल्टर करती है, जिससे वे अपने बर्फीले घरों में हाइड्रेट रह सकते हैं।